Pakistan's appeals for debt relief to combat coronavirus fallout. At least 3 civilians were killed and 1 injured in Pakistani firing along the border in India's Jammu and Kashmir on Sunday. Pakistan has repeatedly violated ceasefire despite the challenges faced by the 2 countries due to the coronavirus outbreak. 3 civilians were killed and 1 person was injured in ceasefire violation by Pakistan along the border in Kupwara and Poonch districts of India's Jammu and Kashmir on Sunday. Pakistan troops reportedly resorted to shelling in Kupwara's Rangkwar area, killing 3 civilians. This came after a similar incident was reported from Poonch district earlier in the day. 1 civilian got injuries on his thigh and arm in shelling by Pakistani forces in Kiran sector in Poonch district. He was rushed to Raja Sukhdev Singh District Hospital in Poonch for treatment. जो शेलिंग जो हुई है, ये एक नौजवान आदमी बेचारा अपने गाड़ी में के पास था और पाकिस्तानी शेल जब आकर गिरा और ये जख्मी हो गया. हमने वहां से एसपी साहब और डीसी साहब से बात की, उन्होंने फौरी तौर वहां पर गाड़ी एम्बुलेंस वहां भेजी और इसे जेरे इलाज है इस वक्त अस्पताल में. Pakistan has reportedly violated the ceasefire over the past 3 days despite the challenges faced by the 2 countries due to the coronavirus outbreak. Pakistani Prime Minister Imran Khan has appealed to international stakeholders, including the United Nations, to launch an initiative that will give debt relief to developing countries to combat the coronavirus. Pakistan's already struggling economy has been hit hard by preventive lockdown to contain coronavirus spread. Pakistan's Prime Minister Imran Khan on Sunday in a video message appealed to international stakeholders for urgent debt relief for developing countries so they can deal more effectively with the economic fallout from the coronavirus pandemic. Pakistan on Monday recorded over 5,350 cases of the virus with 93 deaths. The country's already struggling economy has been hit hard by nationwide preventive lockdowns that have brought economic activity to a halt and caused widespread unemployment. Imran Khan said he was worried people in the developing world would die of hunger as a result of lockdowns, adding that highly indebted countries lack fiscal space to spend on health and social support. Be appealing to the world leaders, to the heads of financial institutions, to the Secretary General of United Nations, to launch an initiative that will give debt relief to developing countries to combat the coronavirus. Pakistan is over $100 billion in debt to foreign lenders and spends the largest chunk of its budget on debt servicing. Pakistan will receive $1.4 billion from the International Monetary Fund or IMF as part of the organization's rapid financing instrument to help finance the country's response to the virus. देखते हैं आप, जैसे कि यहाँ पर मौलवी की टोपी पड़ी हुई है, मेरे भाई बसंत को आके इसने पहले इस पर हमला किया, उसके बाद मेरी वालदा पे हमला किया और इस पर हमला करने के बाद इसको बोला गया कि आप कलमा भरें पढ़ लें. और इसके बाद इनके घर के 4-5 मौलवी हजरात और बाकी अफराद नीचे खड़े हुए थे. जिस तरह से इन्होंने देखा घर में और भी अफराद मौजूद हैं, तो इस वजह से इन लोगों ने डिपेंड करके इन लोगों ने इसको बाहर निकाल दिया. जिस तरह ये देख रहे हैं घर में आके इसने घुसा, ये इसकी टोपी पड़ी हुई यहाँ पर शीशे वगैरह पड़े हुए, इसने आके घर में तोड़ फाड़ की और बोला कि आप लोगों को छोड़ेंगे नहीं और मार दिया जाएगा. और इसके अलावा हमारे पड़ोस में एक शाहिद नाम के मौलवी हजरात रहते, वो एक हफ्ते से मस्जिदें बंद होने की वजह से ये हमारी छत पे यहाँ पर नमाज पढ़वा रहे हैं. हम लोगों ने नहीं कंप्लेन की क्योंकि हम लोग इस मुस्लिम कंट्री में रहते हैं. हमने बोला कल को इस चीज़ को बड़ा इशू बनाया जाएगा, इस वजह से हम लोगों ने कंप्लेन दर्ज कोई नहीं करवाई. जिसकी वजह से वो मौलवी हजरात वो नीचे, शायद उसने 3 दिन पहले मेरे भाई से भी झगड़ा किया और बोला कि तुम लोगों के साथ मैं हिसाब किताब करूँगा. इसमें वो भी मुलव्वस है, शायद नाम है. और जिस लड़के ने जिसने हमला किया इसका नाम उस्मान है, वल सफदर है. और उनके ये हालांकि गैर कानूनी घर पे टाउनशिप या ये कॉलोनी सोसाइटी में अपने भाई के घर पे रह रहे हैं.
हमारे यहाँ कोरोना लॉकडाउन हुए कई दिन बीत चुके हैं और इस हवाले से हुकूमत ने ऐलान किया और बतदरीज ऐलान किया और अवामी ज़रूरियात और अवामी मसाइल के हवाले से बाद हज़ा मुख्तलिफ इजलास किए, लेकिन अवाम के लिए खातर ख्वाह उसके नतायज फ़ायदा मंद ना हो सके। दूसरा, महंगाई के हवाले से जो तूफ़ान आया, हुकूमत उसको मुकम्मल तौर पर नाकाम रही उसको रोकने में। हर महल्ले, हर गली, हर शहर, हर कूचे में अपना रेट मुकर्रर किया दुकानदार ने। इंतज़ामिया और उनकी मुतलका जो प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ हैं वो रेट को अपने मुकर्रर रेट पर दुकानदारों को फरोख्त करने में वो मुकम्मल नाकाम रही। इस वक्त यूटिलिटी स्टोर जो कॉरपोरेशन है हुकूमत पाकिस्तान की, आज़ाद कश्मीर के तमाम शहरों में तकरीबन मौजूद है, लेकिन किसी भी शहर से वहाँ आटा और चीनी मैसर नहीं है। बाकी चीज़ों की भी शार्टेज रही और इसी तरह सरकारी जो आटा हुकूमत के कोटे से और जिस पर सब्सिडी होती है वो यहाँ की तकरीबन किसी भी शहर में मैसर नहीं है। इसी तरह गैस के हवाले से इतने मसाइल हैं कि गुज़श्ता चार दिन लग कर भी इंतज़ामिया वो उसको एक मुकर्रर रेट पर जो पाकिस्तान की तरफ से आया है, यानी कि हर यानी कि फरोख्त करने वाली चीज़ों का, अशिया का एक माफिया है जो चीज़ों को मन माने रेट पर फरोख्त करने के लिए हुकूमत को मजबूर करता है कि हुकूमत उस पर यानी कि ना चाहते हुए घुटने टेक देती है, हुकूमत अपने रेट बहाल करने में नाकाम हो जाती है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के नाम वीडियो पैगाम जारी किया है, जिसमें उन्होंने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से कोरोना रिलीफ फंड में पैसे जमा कराने की दरख्वास्त करते हुए कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से खास अपील करना चाहता हूँ। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान भी कोरोना के असरात से मुतासर हो रहा है, लॉकडाउन के असरात की वजह से गुर्बत बढ़ रही है। चाहता हूँ कि ओवरसीज पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर कोरोना रिलीफ फंड में पैसे जमा कराएं। वज़ीर आज़म ने कहा 30 करोड़ आबादी वाले मुल्क अमरीका ने 200 अरब डॉलर का रिलीफ पैकेज दिया, हमारी 22 करोड़ आबादी है, हम सिर्फ 8 अरब डॉलर का पैकेज दे सके। जर्मनी और जापान ने 1,000 अरब डॉलर के रिलीफ पैकेजेस दिए, पाकिस्तान को आपकी जरूरत है, सारे ओवरसीज पाकिस्तानी हिस्सा डालें। वजीर आजम ने कहा टाइगर फोर्स और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के एहतियात से कोरोना के खिलाफ जहाद में कामयाब होंगे। इस वक्त जो पाकिस्तान के ऊपर ये कोरोना का इतना बड़ा अजाब आया हुआ है, जो सारी दुनिया में आया हुआ है, और कोरोना की वजह से जो लॉकडाउन हम सबको सारी दुनिया में जो लॉकडाउन हुआ है उसके जो असरात हैं उससे बदकिस्मती से दुनिया में भी, लेकिन हमारे मुल्क में जिधर पहले ही हालात अच्छे नहीं थे, गुर्बत बढ़ रही है। तो मैं आप सबको ये जो चाहता हूँ कि मेरे जो प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड है इसमें पैसे डालें। क्यों डालें? क्योंकि सिर्फ आपको एक आसान चीज़ समझाता हूँ कि क्यों ज़रूरत है हमारे फंड को, आपके पैसे की। अमेरिका जिसकी 30 करोड़ आबादी है, उसने 2,200 अरब डॉलर का रिलीफ अपने लोगों को दिया है 30 करोड़ आबादी पे। पाकिस्तान जिसकी 22 करोड़ आबादी है, हमने जो टोटल अभी तक पैसा जमा किया है रिलीफ के लिए वो है 8 अरब डॉलर। जर्मनी और जापान ने 1,000 डॉलर का रिलीफ दिया अपने लोगों को, उनकी आधी आबादी है पाकिस्तान से। इसलिए मैं चाहता हूं कि सारे ओवरसीज पाकिस्तानीज आप शिरकत करें, इस रिलीफ फंड में पैसा डालें, ज़रूरत है आपकी, और इंशाल्लाह हम अपनी यूथ से, अपनी टाइगर फोर्स से, अपने ओवरसीज पाकिस्तानीज की डोनेशन से इंशाल्लाह हम इस कोरोना की जहाद में कामयाब होंगे। उसके जो असरात हैं उससे वज़ीर आज़म ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से कोरोना फंड में पैसे जमा कराने की अपील कर दी। इमरान खान कहते हैं लॉकडाउन के असरात की वजह से गुर्बत बढ़ रही है। वकार हुसैन, टैक टीवी, पाकिस्तान। सब्सक्राइब टैक टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द नोटिफिकेशन बटन।